वेलकम बैक टू माय चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स से खुश आमदीद। नाज़रीन, मौसम बहुत ज़्यादा बदल चुका है, कहीं सर्दी है, कहीं गर्मी है, कहीं बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही हैं। ऐसी सूरत में तो बहुत ज़्यादा लोगों को खांसी का हमला हो जाता है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खुश्क खांसी है उसके लिए आज मैं बेहतरीन रेमेडी बताऊँगी जो कि आप इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह ताला आपकी खुश्क खांसी ख़त्म हो जाएगी। रात के टाइम तो बहुत ज़्यादा ही शदीद होती है, मरीज़ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि अब मैं क्या खाऊँ क्या नहीं खाऊँ। बहुत ज़्यादा दवाइयों का इस्तेमाल कर लेते हैं जो कि जिनका बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होता है। आज जो घरेलू चीज़ें मैं आज आपको बताऊंगी इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। सबसे पहले तो मैं आपको अज्जा बता देती हूँ, फिर बनाने का तरीका बताऊंगी कि इसको आपने किस तरह इस्तेमाल करना है। आपने लेनी है छोटी इलायची, तबाशीर जो कि पंसार की दुकान से मिल जाएगी, और आपने दालचीनी लेनी है, और पिपली, इसको मगा भी कहते हैं, फुल दराज भी कहते हैं, और ये पिपली भी इसको कहते हैं। ठीक है जी, ये आपको पंसार की दुकान से आसानी से मिल जाएगी, जो हम खानों में भी इसका इस्तेमाल करते हैं। अब आपने इस रेमेडी को किस तरह बनाना है। सबसे पहले तो 100 ग्राम पिपली लेकर आएँ, 50 ग्राम आपने छोटी इलायची लेनी है, और मिश्री इसमें शामिल करेंगे 400 ग्राम, और तबाशी लेनी है आपने 200 ग्राम, दालचीनी 25 ग्राम। हम आपने सब चीज़ें इनको लाकर घर में इसका पाउडर बनाना है। इसको साफ़ सुथरा करने के बाद जब पाउडर बना लें तो इसके अंदर आपने शहद मिलाना है। अब आपने किस तरह इसको खाना है, 1 चम्मच आपने इसका लेना है शहद का, 2 चुटकी आपने जो पाउडर बनाया है, आपने जो 1 चम्मच शहद लिया उसके अंदर अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद मरीज़ को रात के टाइम चटा दें, ऊपर से नीम गर्म पानी पिला दें। आप यकीन जाने इतना शानदार नुस्खा है, जब मरीज़ इस्तेमाल करेगा आप खुद देखेंगे इसका रिज़ल्ट। जिन लोगों ने भी इस्तेमाल किया उनको बहुत फ़ायदा हो गया। रात के टाइम ये जो है नुस्खा आपने इस्तेमाल करना है। अगर ज़्यादा तबीयत ख़राब है, ज़्यादा मज़ीद बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, तो सुबह के टाइम भी आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करवा सकते हैं। 15 दिन के अंदर अंदर आप खुद देखेंगे कि ये जो रेमेडी आपने इस्तेमाल करी है इसका कितना अच्छा आपको रिज़ल्ट मिला। छोटे बड़ों को सबको आप दे सकते हैं। छोटे बच्चों को क्वांटिटी कम करके दे दीजिएगा, बड़े जो है इसी तरह इस्तेमाल करेंगे जिस तरह मैंने आपको बताया। छोटे बच्चों को 1 चुटकी शहद में मिलाकर दे दें, आधा चम्मच शहद, 1 चुटकी का पाउडर ये लें और मिलाकर बच्चों को दे दें। बड़े जो हैं इसी तरह इस्तेमाल करेंगे जिस तरह मैंने बताया, 2 चुटकी और 1 चम्मच शहद, और ऊपर से नीम गर्म पानी। बस जी, आपका मसला हल हो गया। कोई भी आपको केमिकल की चीज़ें या बहुत ज़्यादा जो मेडिकल की चीज़ें हैं, या बहुत ज़्यादा जो है आपने दवाइयों का इस्तेमाल कर लिया, सिरप आपने बहुत ज़्यादा पी लिए हैं, तो अब आपको कोई भी चीज़ खाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। इस रेमेडी को बनाकर आपने इस्तेमाल करना। ये ख़राब होने वाली चीज़ें नहीं हैं। जितनी मैंने क्वान्टिटी बताई है इतनी क्वान्टिटी में आप लाकर घर में रखें, इसका पाउडर बना कर रख लें। इंशाल्लाह ताला 1 महीने के अंदर अंदर आप इस्तेमाल करेंगे ना, तो आप खुद कहेंगे वाकई हमें बहुत फ़ायदा हो गया। तो ये रेमेडी आपने अपने तक नहीं रखनी, दूसरे लोगों को मेरी वीडियो ज़रूर शेयर किया करें, ताकि वो भी लोग जो हैं इन नुस्खों से फ़ायदा हासिल करके आप लोगों के लिए दुआ गो हो जाएं। अगर आप कोई नुस्खा नहीं बना सकते, आपको परेशानी है, असली दवाएँ आपको नहीं मिल पा रही, तो आपने स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ऑर्डर करें। ये रेमेडी आपको मायूस नहीं करेगी। फेसबुक अकाउंट पे विज़िट करें। अगर आप टिकटॉक पे वॉच कर रहे हैं तो टिकटॉक पे मेरा अकाउंट फॉलो करें बाजी परवीन के नाम से। जब दवाई फ़ायदा दे दें, अपना फीडबैक लाजमी दिया करें। आपके प्यारे से कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। इंशाल्लाह ताला फिर मिलते हैं नई रेमेडी के साथ। अल्लाह निगहबान।